हेलो दोस्तों, प्रणाम, नमस्कार। मैं दिनेश रावत देवभूमि उत्तराखंड से आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने नए ब्लॉग में। मेरा नया ब्लॉग आज का पहाड़ों में त्रासदी। बारिश के कारण पहाड़ों में खतरे के बादल मंडरा रहे हैं, जो कि आप लोगों ने कुछ दिन पहले उत्तरकाशी में सुना ही होगा कि अचानक से फ्लड आने से बहुत लोगों की मृत्यु हुई, अकस्मात मृत्यु, और बहुत से जानवर भी गए, मनुष्य भी गए। तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए मेरा आज का भी ब्लॉग। मेरे पहाड़ में अंधाधुंध बारिश की वजह से मौसम में बदलाव और नदियों का रौद्र रूप, जो नदी किनारे बसे हुए लोग हैं उनके लिए खतरे की घंटी कि कहीं से भी पानी बढ़ जा रहा है और कहीं पे भूस्खलन हो जा रहे हैं, कहीं पे मकानों पे दरारें आ जा रही हैं। तो यही मेरे ब्लॉग में है आज। तो देखते रहिए मेरे ब्लॉग को और एंजॉय करें, और इस उत्तराखंड की त्रासदी में सभी का साथ दें और साथ बनाए रखें। मेरा भी आप लोगों का धन्यवाद मेरे ब्लॉग में बने रहने के लिए, और उत्तराखंड की त्रासदी में बने रहने के लिए धन्यवाद आपका। ब्लॉग में बने रहें।